दोस्तों देखिए, ये मैं आज आपको अपने दोनों बर्ड से मिलवाने लगा हूँ। ये मेरा है मिकी मेल और ये है मेरी चिक्की फीमेल बर्ड कॉकटेल। दीज आर ऑस्ट्रेलियन ओरिजिन बर्ड्स। और इसमें दोनों में फ़र्क देखिए, इसका जो ये ऑरेंज वाला पार्ट है मेल का, ये डार्क होता है, और जो फीमेल होती है उसका मैं 1 मिनट अभी आपको दिखाता हूँ। 1 मिनट होल्ड कीजिए। ओए बेबी, ये देखिए दोनों एक ही फिंगर पे आ गए मेरे, मस्त। इसका ऑरेंज पार्ट ये थोड़ा सा लाइट होता है, ये देखिए दिस वन, ओके। और ये इसका डार्क होता है मेल का। ये है मिक्की। तो बड़े ही प्यारी खूबसूरत बर्ड है मेरे। आई डू होप यू विल like to see more videos on this. If yes, then please do mention yes. Otherwise maybe I will not be able to make more videos on these beautiful birds. Thank you so much.